गाइस वीडियो बन रही है फ्रंट कैमरे से। And now we're on the top of the hill. It's very difficult. This is one of the beautiful places in Pakistan I've ever seen. This is Babusar top. As I'm on the top of the Babusar pass, guys, मैं इस पहाड़ी के बिल्कुल टॉप पर पहुंच गया हूँ। Have a look at that. Oh my God. It's really beautiful. Alhamdulillah. Subhanallah. Alhamdulillah मैं पहुंच गया ऊपर सही सलामत। नीचे ग्लेशियर है, बर्फ, और वो दूर रेंजेस हैं पहाड़ों की, और इसके नीचे खाई है जिस पर मैं तो नहीं जा सकता। बारिश भी होने वाली है, बादल भी काफ़ी आ गए हैं। मुझे नहीं पता ये वीडियो कैसी बन रही है, लेकिन कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों को काफ़ी चीज़ें दिखा सकूँ।